ऑप्शन मशीन मेरे पास आया हुआ है 14 इंची का। इसमें क्या हुआ है अभी देख के आपको हम बताते हैं। देख सकते हो, इसको भी चेक कर रहे हैं दोनों वायर जोड़ के, तो कुछ भी नहीं बता रहा है। तो खोल के देखते हैं इसमें क्या हुआ है। देखा ही है, दोनों होल्डर जला हुआ है। देख सकते हैं इसका होल्डर जला हुआ है, देख सकते हैं। ग्रीस